Okay, so without waste our time, we should start our today's topic, that is decanting and sieving technique. So namaskar to all. This technique is give or reported first time, that is Dr. N.A. Koch. He is also known as father of American nematology, and he gave this method first time in 1918. So the principle about this technique, this is very simple technique, and whenever we think about the extraction of nematodes, so there is a limitation. Nematodes are soft bodied animal. Okay, they are, because we are dealing with the plant parasitic nematodes, so these nematodes are soft bodied animals, so there is one limitation. We can extract the nematode by the help of water. Without water we cannot extract the nematodes. Like before this class, later I think 2 weeks back, we have also uploaded one video on Behrman funnel technique. So this Behrman funnel technique, in which we are using the water at the bottom, and we just put a wire mesh, aluminum wire mesh, and thereafter put one layer of tissue paper and then put the soil. So whatever the nematode, whatever the active nematode, they can pass through this tissue paper and then collect into the water. Nematodes attract toward the waters. Okay, so this is the basic thing. Suppose this is the soil. This is soil having or containing nematodes. How to extract these nematodes? So there is a limitation. We can extract this nematode by the help of water. So this technique is a little bit I'm not saying that little bit tough, but it is little bit easy. Yes, this word I am using because this is the simple process. We have to decant and then sieve. Decant and sieve, this is the simple technique. Okay, and we are also using this methods for sieving. We are very, this is the sieving method is very very common in our home or in our domestic purpose. Dal ko chhanne ke liye hum chhalni ka kaam lete hain. Aata, grain, koi bhi aata hai, uske andar se chokar jo nikalte hain hum kachra, usko chokar bolenge, usko agar nikalne ke liye aap sieve ka use karte ho. Aate se maida nikalna hai to aapko different sieves leni hai. To sieves means we can extract this nematode by the help of sieves. Because the size of nematodes and size of soil particles is different. Therefore, we are using different size of sieves, and according to different size of sieves, we can collect the nematode on the different sieves. Because nematodes are soft-bodied animals, so that we cannot sieve out directly the soil. We have to mix the soil into the water, and then the liquid means the suspension, or we can say the muddy water containing the nematode, which I have, which we can sieve out with the different size of sieves, so that we can separate the nematode from the soil. So this is the method by which we can extract all types of nematodes according to their size. Okay, we can also extract by this method means cyst nematode. We can also extract cyst means the female, dead female, we can extract by this method. We can also extract the cricotomatids by this methods. So this is the very popular methods, and it is also known as Koch decanting and sieving technique. Okay, what we have to first, we have to take 100 or 200 cc soil according to your purpose. We can also take 200 cc soil or 100 cc soil. We are already discussed 100 cc soil means 100 ml beaker filled with this soil, put into the container 1 or whatever, container 1, container 2, or the beaker or whatever, the pan, just add, thereafter mix with the water, add water and mix with the water, stir the particular suspension, and then wait for 10 to 15 second, or you can also take 30 second. And then the supernatant means what will happen after you are waiting 10 to 15 second, this heavy soil particle will be settled down. Okay, or the muddy water including the nematodes, they are running and swimming in the water, that the supernatant water you have to decant into the different
into the sieve, okay, and sieve out this particular material. We are, and the sieve out water will be again collect into the another beaker or the container. Why we are taking? Because we are taking 60 mesh sieve. So whatever the big sized or large sized nematode will collect on this particular sieve, and the remaining small sized nematodes, they are again we have to the process we have to take again, like with the higher mesh sieve size, means this is the 60 mesh, so here we are using 200 mesh, thereafter 400 mesh sieves. So according to the means minimum micron and maximum mesh sieves. Mesh sieves means the pores per linear inch. So this is the 60 mesh sieves means 60 pores per linear inch. That's why it is called as 60 mesh. Since the size it is near about 250 micron. Okay. So this process means first we have to mix it and then decant it into the sieves. And then whatever the muddy water, and the angle of this particular sieve, we are taking 45 degrees centigrade angle, because what happened if you are taking flat, then the pore size, because in the higher size of this particular 200 mesh sieve, 400 mesh sieves, the pore size is very minute. If you are taking the flat, so what will happen, the pore will be blocked by the particles, soil particles. That's why we are taking tilted 45 degree angle, so that it will be sieve out by the water. So whatever the, so on this particular sieves means you can collect cyst and some large sized nematodes. Thereafter the another, you can repeat this method and the again repeat it. And after 400 mesh sieve, you just drain out, because all types of nematode will be collected on the 400 mesh sieves. You can take different size of sieves, like 20 mesh sieves. You started with the 20 mesh sieves, thereafter 60 mesh sieves, thereafter 100 mesh sieves, then 200 mesh sieves, then 325 mesh sieves, then 400 mesh sieves. So this is the different sieve set you can use according to your need base. Okay, you can directly use 400 mesh sieves. आप directly 400 mesh sieves को भी use कर सकते हो directly. आपने 20 mesh sieves किया, 20 mesh sieves के ऊपर कोई nematode नहीं आएगा, because the pore size is very large, and we are using for 20 mesh sieves for removing the debris. Whatever the debris in the soil, it will be removed by the 20 mesh sieves. Okay, thereafter 60 mesh sieves for cyst nematode or large sized nematode, dory lamid nematodes on the 100 and 200 mesh sieves, and all tilenkids nematodes are collected on the 325, and all juveniles and other nematodes are collecting on the 400 mesh sieves. Means you can use 325 or 400 mesh sieves. For the collection of eggs, we are using the 500 mesh sieves, so you can also collect the egg masses also. So this is very easy method. Yes, this method is a quick method. You can extract the nematode within half an hour, okay, on the basis of the soil type. If it is sandy soil, then you can easily isolate the nematode, but if it is clay soil, then it will take a little bit more time as compared to the clay soil. Clay soil ke particle bahut barik hote hain, और आप उसमें एक वो जो है पानी को साथ में उसको घोलोगे आप, तो वो सीव्स के अंदर से पास आउट ही नहीं हो पाता है. तो जो इसको जो है सीव आउट करने में, इट विल टेक आई थिंक नियर अबाउट हाफ आवर टू 45 मिनट. इफ एक्सपर्ट कोई अगर टेक्निकल पर्सन है, तो वो 30 टू 45 मिनट लेता है उसको सीव आउट करने में एक सैंपल को. बट आफ्टर 1 आवर यू कैन गेट द आइडिया अबाउट द पर्टिकुलर एरिया, means whatever, but whatever the suspension you get, you this suspension having some soil particles, so you have to go with the other method, like for the centrifugation flotation technique, or you can also go with the Behrman funnel technique to clean the suspension. But because also this particular suspension also containing some soil particles,
So it is muddy water. That's why the you cannot easily see the nematodes and the devotees. So this method, I think you all observed this method. The principle, what are the principles behind this method? So first principle, this method is based on the sieves. So you can collect the different size of the nematode on the different size of the sieves. And second thing, because the retention of nematodes with different length on the sieves of different pore size, okay, because it's depending on the pore size. So if you are talking about the nematode size, so the body width of the nematode is in case of Thylacus nematode, it is not more than 50 micron. So all nematode will collect on this particular 400 or maybe on 325 sieves. It is near about, if it is 300 mass sieves, so it is near about 56 micron. The size of pore is near about 56 micron. So I think if you are taking 325 mass sieves, so कोई निमाटोड इसको जो है इसके अंदर से नहीं निकलेगा और आपको उसी के ऊपर जो आपका सुपरनेटेंट होगा, जो सीव आउट जो आपने किया है उसके अंदर आपको निमाटोड मिलेंगे, ठीक है। एंड सो दो प्रिंसिपल है इसके अंदर। पहला तो वही कि डिफरेंट रेट ऑफ सेटलमेंट है सॉइल पार्टिकल का और निमाटोड्स का, क्योंकि इनकी स्पेसिफिक ग्रेविटी अलग अलग होती है। सॉइल पार्टिकल हैवियर देन द निमाटोड्स, सो सॉइल पार्टिकल पहले सेटल डाउन हो जाएंगे, निमाटोड तब तक स्विमिंग करेंगे और उसके बाद हम निमाटोड को निकालेंगे। इस पूरे प्रोसेस को हम दोबारा से एक बार लाइव करके देखते हैं, निमाटोड निकलते हैं नहीं निकलते हैं वो भी देखते हैं, ठीक है। सो जस्ट अ मिनट, आपको थोड़ी सी परेशानी जरूर होगी क्योंकि अब जो है कैमरा जो है वो थोड़ा सा इसको टिल्ट करता हूँ मैं, तो उससे क्या होगा कि होपफुली आप देख पाओगे। सो बहुत फास्टली करते हैं क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा तो आप लोगों को इंटरेस्ट नहीं रहता है देखने के लिए। तो दिस इज द सॉइल, इसको मिक्स कर दीजिए। दिस इज द सॉइल सैंपल, जस्ट टेक इट 100 सीसी सॉइल, मीन्स 100 ml बीकर फिल्ड विद द सॉइल ले लिया है मैंने, इसमें डाल दिया। लैब में नहीं करके आपके लिए मैं टेबल पे कर रहा हूँ, तो अभी मेरे को पानी वानी की रिक्वायरमेंट रहेगी, इसको सीव आउट करना पड़ेगा, तो मैं अभी थोड़ा सा ही लेता हूँ, 100 सीसी सॉइल ही लेता हूँ। सो क्या होगा कि इसको इजीली मैं कम पानी के अंदर भी सीव आउट कर पाऊँगा। इस पर्टिकुलर मेथड का एक डीमेरिट ये भी है कि इसमें वाटर रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा रहती है। एक सैंपल को वॉश करने में नियर अबाउट 5 to 10 लीटर वाटर चाहिए। अगर क्ले सॉइल है तो इट विल बी 15 to 20 लीटर। ये कहीं बुक में नहीं मिलेगा, ये पर्टिकुलर हमने एक बार एक लैब में करके देखा था, तो हमने ये हमारा खुद का ही हमारी ऑब्जर्वेशन है कि एक सैंपल को वॉश आउट करने में इतना समय, मतलब इतना पानी लग जाता है, ठीक है। सो इसको जो भी सॉइल लिया है आपने, मैंने अभी जानबूझ के आपके लिए थोड़ी सैंडी सॉइल लाई है, ठीक है, सैंडी लूम सॉइल है, तो ये इजीली जो है वॉश आउट हो जाएगा। अदरवाइज तो इस लैब में इसको करना थोड़ा सा टफ रहेगा। मिक्स किया, देन वेट फॉर 10 to 15 सेकेंड। वेट करना है। और मैं तो ये भी बोलता हूँ बहुत बार, इसमें कौन सी वाली है। सो पहले सीव को आइडेंटिफाई भी कर लेते हैं। यू जस्ट सी हियर, हाँ, दिस इज दी सीव्स मैस सीव साइज 60 एंड दिस इज दी माइक्रोन मैस, इट इज 250 माइक्रोन साइज्ड 60 मैस सीव, ओके। देर आफ्टर दिस इज 200 मैस सीव, यू कैन सी हियर द 200 मैस सीव एंड 75 माइक्रोन साइज। यस, दिस इज 100 मैस सीव एंड 150 माइक्रोन साइज। दिस इज 400 मैस सीव, यू कैन सी हियर
400 में सिर्फ। सो दीज आर द डिफरेंट सिप्स। मैं 20 में सिव नहीं लाया, लाना चाहिए था मुझे, नो प्रॉब्लम। हमने इसको मिक्स किया, देन वेट 10 टू 15 सेकेंड। हमें बिना एक्चुअली बिल्कुल 20 में सीव लाना चाहिए था, लेकिन नहीं लेकर आया, कोई बात नहीं, हम इसको डिकेंट करेंगे ओनली, सीव नहीं करेंगे एक बार। दिस इज द फर्स्ट प्रिंसिपल। ओके, हमने क्या क्या डिकेंट किया, और डिकेंट करने से फर्स्ट प्रिंसिपल इसका काम कर रहा है। आमा जो फर्स्ट प्रिंसिपल है, ए आमा अत्यारे वर्क कर से, डिकेंट मा शू करते, सेटलमेंट ऑफ द सॉइल एंड निमेटोड। सो निमेटोड सेटलमेंट में हमने वार लागे, अने सॉइल पार्टिकल से ये वेला सेटल थी जाए, बराबर। सो निमेटोड को सेटल होने में टाइम लगता है, और ये जो सॉइल पार्टिकल ये पहले सेटल हो गए। तो हमने कुछ सॉइल को तो इस मडी वाटर में से, मतलब सॉइल को, काफ़ी कुछ सॉइल पार्टिकल को हमने सेपरेट कर दिया। यही डिकेंटिंग का प्रिंसिपल है, डिकेंट इसी तरीके से करेंगे। और सीविंग का जो प्रिंसिपल है, उसमें डिफरेंट साइज की सीव लेंगे और उसमें डिफरेंट निमेटोड को निकालेंगे। अब मैं इसको अलग कर देता हूँ, मुझे एक कंटेनर की और ज़रूरत पड़ेगी। मुझे एक कंटेनर की ज़रूरत इसलिए पड़ेगी क्योंकि अब मैं इसको 60 मैच सीव्स के अंदर से पास आउट करूँगा। तो जब 60 मैच सीव्स के अंदर से इसको पास आउट करूँगा, अब देखिए, अब हो सकता है एक मिनट से ऊपर हो गया, तो अब जब मुझे वापस प्रोसेस करना है तो यू अगेन मिक्स इट, अदरवाइज़ क्या होगा, निमेटोड भी सेटल डाउन हो गया होगा। अगर आपका ध्यान है, आप कुछ और काम कर रहे हो लैब में, तो तब तक क्या करना है आपको, अगेन स्टार्ट इट एंड देन वेट इट फॉर 10 to 15 सेकेंड। तब तक आप 60 में सीव ले लीजिए। ओके, अब इसको मुझे क्या करना है, सीव आउट करना है। 45 डिग्री एंगल पे ऐसे रखिए आप इसको सीव को, और धीरे से इसको सीव आउट करिए, बहुत फास्ट भी नहीं और बहुत जोर जल्दी भी नहीं, बहुत ऊपर से भी नहीं, अदरवाइज निमेटोड जंप करके बाहर निकल जाएंगे। ठीक है, इसको इस तरीके से सीव आउट करना है। ये जो नीचे की मिट्टी रखी है, इसको हमको कुछ नहीं करना है, इसको वैसे ही बाहर निकाल देना है। अब अगर इस सीव के ऊपर अगर कोई निमेटोड, जैसे आपको लगता है कि इसके ऊपर कोई सिस्ट है, वो आ गया होगा, या कुछ और निमेटोड आ गए होंगे, तो हम इसको क्या करेंगे, इसको कलेक्ट करेंगे। कैसे करेंगे, पहले इसका जो मडी वाटर है वो बाहर निकाल देता हूँ मैं। ठीक है, अब इसको वॉश करना है। ठीक है, तो और भी कोई सॉइल होगी तो वो निकल जाएगी, बस केवल 60 मैस के ऊपर जो निमेटोड, इससे बड़ी जिसकी साइज होगी, स्पोर साइज से बड़े जो भी निमेटोड होंगे, वो सभी इस पर्टिकुलर सीव के ऊपर आ जाएंगे। इसकी एज जो है वो थोड़ी सी टिल्ट होती है, तो आप इसको ऐसा करिए कि जितना भी ये सॉल्यूशन लग रहा है, इसको थोड़ा सा एज के ऊपर ला दीजिए, थोड़ी सी इस तरीके से पानी का, फिर इस एज के ऊपर पानी के साथ में ही जो निमेटोड आ रहा है उसको आप धीरे से इस तरीके से हिलाते हुए, देखिए ये ऐसे। ठीक है, एक बार और इसको रिपीट कर लीजिए इस तरीके से, थोड़ा सा वाटर वाटर डाल के। आई थिंक, क्या पता आपको दिख पा रहा होगा, नहीं दिख पा रहा होगा। ओके, तो ये जो सस्पेंशन है, इसमें 60 मैस है का जो सस्पेंशन है, देखते हैं इसमें कुछ निमेटोड है या नहीं, बाद में देखते हैं। ठीक है, अब हमें क्या करना है, इसको अगेन, भूल गए क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया, इसको अगेन आप इसको मिक्स करिए। अब मैं 100 मैच नहीं लेके 200 मैच डायरेक्ट लूँगा। ठीक है, 200 मैच के अंदर से इसको पास आउट करेंगे हम 10 टू 15 सेकेंड, वही जो पहले की कंडीशन है वही कंडीशन अभी भी रहेगी।
200 mesh sieve. Okay. हो गया होगा 10 मिनट तो 10 सेकंड तो हो गया होगा. तो जस्ट इसको आप जो इस तरीके से मैंने नीचे कंटेनर रख रखा है क्योंकि अभी भी उसमें निमेटोड होने के चांसेस हैं. ठीक है, इसलिए कंटेनर रखा, उसको ड्रेन ऑफ नहीं किया है मैंने. जब 400 सीव रखेंगे उसके बाद में जो भी मटेरियल होगा उसको हम ड्रेन आउट कर लेंगे. अभी लास्ट में जो मडी बच गया है वो मड को हमको नहीं डालना है इसके अंदर, इसको इस तरीके से सीव आउट करना है. ठीक है, अब इस वाटर को जो है ये बचा हुआ है इसको 400 मैस से निकालेंगे. अब 200 मैस मतलब 75 माइक्रोन साइज से बड़े जितने भी निमेटोड है वो सब इसके ऊपर आ गए होंगे. ठीक है, इस कलेक्ट को भी हम अलग से कलेक्ट करते हैं, इसको पहले वॉश कर लेते हैं. इसके अंदर कुछ मर्ड है तो उसको बाहर निकालने के लिए इसको वॉश आउट करते हैं. वॉश आउट के लिए अगेन इसके अंदर क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है, इसको इस तरीके से वॉश करना है. ऊपर से वॉश करते हुए आना है. तो देखिए, हमने पानी को इस जगह डाला था, हमने ड्रेन आउट किया था, इस जगह रखा था. हो सकता है निमेटोड यहाँ पे हो, तो यहाँ से इसको वॉश करते हुए इस तरीके से वॉश करना है कि सॉइल पार्टिकल के साथ निमेटोड जो है वो नीचे एज में आ जाए, इस एज में आ जाए, और फिर उसको हमको लेना है. ठीक है, क्योंकि बहुत सारे निमेटोड हो सकता है इसी में फंसे रहे, इसलिए बहुत केयरफुली इसको हमें वॉश करना है. इस पर्टिकुलर मेथड का एक लिमिटेशन यह है कि हम केवल सॉइल निमेटोड्स जो हैं उन्हीं को इसके साथ निकाल सकते हैं. वी कैन एक्सट्रैक्ट ओनली दिस सॉइल निमेटोड्स. हम प्लांट टिश्यू में से निकालना है तो इस सैंपल को यूज, इस मेथड को यूज़ नहीं कर सकते. ओके, दिस मेथड इज एप्लीकेबल ओनली फॉर एक्सट्रैक्टिंग दी सॉइल निमेटोड. ओके, सो दिस इज 200 मैस कैच. अब ये पानी, वैसे तो इस पानी को हम ड्रेन ऑफ कर सकते हैं क्योंकि इसी को वॉश किया है, बट अगर आपको लगता है मैंने ये पानी थोड़ा कम ही है और मेरे पास अभी ड्रेन आउट करने के लिए जगह नहीं है तो मैंने कहा इसको इसी में डाल देते हैं. ठीक है, अब हम फाइनल 400 मैस सीव ले रहे हैं. नाउ वी आर यूजिंग 400 मैस सीव फॉर एक्सट्रैक्शन ऑफ ऑल टाइप ऑफ निमेटोड. जो भी है इसके अंदर वो इसमें आ जाएगा, इसके नीचे का हमको ड्रेन ऑफ करना है. अभी तो मैं इसमें कलेक्ट कर रहा हूँ. क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि यहाँ पे इस लैब के अंदर अभी ड्रेन आउट करने की फैसिलिटी इस जगह नहीं है, क्लासरूम में. लैब में है हमारे पास में, बट अभी आपको बताना है तो मैंने कहा यहीं पर बता देता हूँ. सो वही 45 डिग्री एंगल पर रखना है. उससे पहले उसको शेक करना है, मैं शेक करना शायद भूल गया, तो इस तरीके से शेक करना है. फिर 10-15 मिनट वेट करना है, सेकेंड बार बार भूल जा रहा हूं मैं. जस्ट वेट फॉर 10-15 सेकेंड, देन इसको स्लोली, क्योंकि 400 मैस सीव है इसको बहुत ध्यान से धीरे धीरे डालना है. बहुत स्पीडली डालेंगे तो क्या होगा, पोर जो है साइज बहुत कम है, सॉइल पार्टिकल की वजह से पोर जो है ब्लॉक हो जाएंगे. इफ दी सीव इज ब्लॉकेज, सो ब्लॉक होने के बाद में फिर प्रॉब्लम ये आएगी कि आपको इसको सीव आउट करने में बहुत प्रॉब्लम आएगी. देखिए सैंडी सॉइल है, उसके बाद ये हालत है.
So all nematodes are now collecting on this 400 mesh sieve. इसको ड्रेन ऑफ कर, इसको आप जो है पानी को आप फेंक सकते हो, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है हमें, ठीक है, इसमें निमेटोड नहीं है। अब हमारे जो भी सैंपल में निमेटोड थे वो हमने 60 मैस पे कलेक्ट किए, उसके बाद में हमने 200 मैस पे कलेक्ट किए, और नाउ वी आर टेकिंग ऑल निमेटोड ऑन 400 मैस। इसको धीरे से आपको वही जो प्रोसीजर है उससे इसको इस तरीके से वॉश करना है। देखिए आप सॉइल के साथ जो निमेटोड है वो नीचे इस जगह जाके नीचे हो जाएंगे, ठीक है। और ये जो कैच है हम उसको इस बीकर में डाल देंगे, थोड़ा सा और इसमें पानी डाल देता हूँ मैं, इसको वॉश कर देते हैं थोड़ा सा। तो इसके अंदर जो है सॉइल पार्टिकल थोड़े और कम हो जाएंगे, ठीक है। अब इसको इसी तरीके से थोड़ा सा ऐसे किया और ये इस तरीके से, ठीक है। एक बार और इस प्रोसेस को कर लेते हैं। नेक्स्ट क्लास काउंटिंग एस्टीमेशन की लेंगे हम, ठीक है। निमेटोड को इस सस्पेंशन में कितना निमेटोड है या 200 cc 100 cc सॉइल के अंदर कितना निमेटोड है, उसके लिए एक प्रोसेस होती है काउंटिंग एंड एस्टीमेशन। तो नेक्स्ट क्लास काउंटिंग एंड एस्टीमेशन की रखेंगे, ठीक है। तो अब जो है हमारा बहुत कुछ काम हो गया, हमने निमेटोड को एक्सट्रैक्ट कर लिया है सॉइल के अंदर से, निमेटोड बाहर आ गया है, ठीक है। बाद में एडिट करना पड़ेगा मुझे इस वीडियो को, नहीं तो ये वीडियो बहुत लंबा होने वाला है, आप लोग बोर हो जाओगे इस वीडियो को देखते देखते और फिर आप वीडियो देखोगे ही नहीं। देखते हैं इसके इसके अंदर निमेटोड कुछ आया भी है, निकला भी है या नहीं। सो वी विल ट्राई। सबसे पहले हम देखते हैं 60 मैस जो हमने निकाला था सस्पेंशन, उसमें क्या है। वैसे ये रूट नॉट निमेटोड के सिक प्लॉट से लिया हुआ सैंपल है, तो सिक्स निमेटोड होने के चांसेस नहीं है इसमें, तो सिक्स निमेटोड प्रॉबेबली नहीं होगा इसमें। कोई चांस नहीं है सिक्स निमेटोड के, बट मे बी वी कैन गेट दी मेल ऑफ रूट नॉट निमेटोड या कोई सेप्रोफाइटिक निमेटोड हमें मिल सकता है। ओह गुड, आप देखिए आपके सामने ही मैंने इसमें से निकाला है और हमें इसके अंदर रूट नॉट का मेल दिख रहा है, क्योंकि सिक प्लॉट से लिया हुआ था सैंपल। और सॉरी, ओह नो, मैं एक्चुअली मुझे नहीं पता था कि इसमें निमेटोड को क्लीन और करने के लिए मेरे को पिकिंग नीडल लाना था लैब में से, बट मैं नहीं लेके आया, कोई बात नहीं, जस्ट ए मिनट, मैं ट्राई करता हूँ कि कैमरे में आपको फोकस करके बता पाऊँ। आप ये निमेटोड देख पा रहे होंगे, हाँ दिस वन, जस्ट अ मिनट, आपके सामने मैंने कॉप सीविंग डिकेंडिंग टेक्निक से ये जो दिख रहा है आपको, जस्ट अ मिनट, यस, ये मोबाइल कैमरा यूज लिया है मैंने, इस वजह से जो है थोड़ा सा हिल रहा है। कंप्यूटर से ऑपरेट, कंप्यूटर वाला कैमरा रखा होता तो शायद जो है, यस
अब देखते हैं इसको। आपको दिख रहा होगा ये नेमाटोड, दिस इज मेल ऑफ द रूट नॉट नेमाटोड। लाइव है इसके अंदर, आप देखिए, अब देखिए इसको। जो हिल रहा है ठीक है, तो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम अभी उनको दो सैंपल और देखने हैं। ओके, तो ये तो था 100 मेस सीव। जस्ट अ मिनट। तो अभी जो आपने देखा वो था 100 मेस सीव का सैंपल, जिसके अंदर हमें क्या मिला, जिसके अंदर हमने क्या देखा, जस्ट मिनट, क्या हो गया इसमें, इसको एडिट करना पड़ेगा इस वीडियो को काफी कुछ। तो इसको बिना देखे ही हमने इसके अंदर जो है हमें जो पर्टिकुलरली रूट नॉट नेमाटोड जो है उसका मेल दिखा हमको बहुत बार, और इसमें मेल और कुछ डोरीलेमिड और सेप्रोफाइटिक नेमाटोड भी बहुत ज़्यादा हैं, वो यहाँ से ही देखने को दिख रहे हैं। तो इस सैंपल को मैं साइड में कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि इसमें लार्ज साइज नेमाटोड हमको दिखे, क्योंकि 60 मेस से लिया हुआ सैंपल था। अब हम, अगर आप लोग बोलें तो सीधा हम जो है, अभी हमारे पास दो सैंपल और पड़ा है, एक 200 मैस सीव का है, ये 200 मैस सीव, इसको लेते हैं, इसमें देखते हैं क्या पोजीशन है निमाटोड की, ठीक है। देखिए निमाटोड तो मिलेगा ही, निमाटोड कहाँ जाएगा, उसको सॉइल में रहना है, और हमने इस मेथड को जो काम में लिया है उसके थ्रू निमाटोड तो जहाँ भी होगा वो आएगा ही। घबराने की ज़रूरत नहीं है कि निमाटोड है या नहीं है, आया नहीं आया, ठीक है। हाँ, ड्राई सॉइल है आपकी तो आपको निमाटोड हो सकता है नहीं भी मिले, बट अगर वेट सॉइल है और क्रॉप व्रॉप लगा हुआ है तो यू कैन गेट द निमाटोड। निमाटोड्स आर एवरीवेयर, एने कॉप्स आप बोल के गए कि निमाटोड तो सब जगह है, ठीक है। थोड़ा सा वेट करते हैं हम, उसके बाद में क्या होता है, सॉइल पार्टिकल्स सब जो है सेटल डाउन हो जाएंगे, इवन दो निमाटोड भी सेटल डाउन हो जाएंगे। माइक्रोस्कोप पे निमाटोड देखने में एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ का ध्यान रखना है, वो ये कि जो लेयर बनेगी वाटर लेयर, हो सकता है वो बहुत पतली है लेकिन यहाँ माइक्रोस्कोप पे देखने के बाद बहुत थिक होगी। अब हमको वेट करना है क्योंकि निमाटोड बीच में स्विमिंग कर रहा है। माइक्रोस्कोप पे आपको एक लेयर पे फोकस कर सकते हो, आप इसको फोकस कर सकते हो, इस जगह फोकस कर सकते हो, इस जगह, इस जगह, इस जगह, इस जगह, मीन्स यू कैन फोकस ऑन वन स्टेज, किसी एक जगह, यहाँ से यहाँ तक में किसी एक जगह फोकस कर दे। सपोज निमाटोड यहाँ स्विमिंग कर रहा है और आपने बॉटम में उसको फोकस किया, आपको निमाटोड नहीं दिखेगा। आपने ऊपर फोकस किया है निमाटोड बॉटम पे, आपको नहीं दिखेगा। तो यू हैव टू वेट फॉर फ्यू वन मिनट टू वन एंड हाफ मिनट, वन और टू मिनट अगर आपने वेट किया तो व्हाट विल हैपन, ऑल निमाटोड्स मीन्स ऑल सॉइल पार्टिकल निमाटोड सब नीचे सेटल डाउन हो जाएंगे बॉटम पे। तो फिर आपको केवल बॉटम पे फोकस करना है, ठीक है। अब जब सस्पेंशन में हमको निमाटोड देखना है तो हमको लाइट सोर्स एक ही काम में लेना है, वो है ट्रांसमिटेड लाइट, नॉट यूज आपको जो है रिफ्लेक्टेड लाइट की ज़रूरत नहीं है इसमें। आप ट्रांसमिटेड लाइट से ही बड़े आराम से निमाटोड देख सकते हो। अब देखिए इसमें गंदगी तो बहुत है क्योंकि हमने डायरेक्ट सैंपल लिया है ना, इस वजह से। बट जो भी लाइव निमाटोड होगा वो आपको लाइव दिख जाएगा इसमें, जो डेड होगा वो भी आपको दिखेगा इसमें, ठीक है। तो अभी मैं किसी एक निमाटोड पे फोकस करता हूँ,
तो क्या है कि आप लोग देख पाओगे एटलीस्ट निमेटोड होता कैसा है, ठीक है। और इसको मैं कर लेता हूँ अब, ओके, इसको मैंने कर दिया, इसको 4x पे, मतलब 40x जूम के ऊपर मैं फिर वापस कोशिश करता हूँ आपको निमेटोड दिखाने की, जो हमने 200 मैच सीव से जो लिया था वही निमेटोड आपको दोबारा दिखाने की मैं कोशिश करता हूँ। होपफुली आपको ये दिखेगा अच्छे से, तो ये बीच में बहुत परेशान कर रहा है। कुछ इन्फॉर्मेशन मोबाइल पे आ गई थी, यस। तो अब देखिए आप, देखिए बीच में जो ये निमेटोड है, जो ये यस, ये जो निमेटोड आप देखिए, दो तीन निमेटोड आपको दिख रहे होंगे इस पूल में, एक एक बीचों बीच सेंटर में देखिए मूव कर रहा है, ठीक है, एक बीचों बीच सेंटर में मूव कर रहा है, एक थोड़ा नीचे की तरफ है आप देखिए वो भी मूव कर रहा है, बट आप देख रहे होंगे बहुत सारी गंदगी है। ये इस वजह से है कि अब कॉप सीविंग डिकेंडिंग टेक्निक में इस तरह की गंदगी आएगी, इसको आपको अब सेंट्रीफ्यूगेशन फ्लोटेशन टेक्निक के थ्रू क्लीन करना होगा, या फिर यू कैन यूज डिक्लेस रिक्वायर्ड स्किल टू बी कराओगे एजेंट इन आप करा लीजिए, आप लगा दीजिए, देन यू कैन इसको थोड़ा कि नेमेटोड थोड़ा सा इजी, ओके, कहीं ना कहीं कुछ बस वेट करना है आपको, तो निमेटोड जो है सेटल डाउन हो जाए। सब्जेक्ट को समझने में आपको मजा करता है वैसा करता है, बिकॉज देयर इज अ माइक्रोस्कोप, गेट द आइडिया नहीं आएगा जब तक आपको उसके बारे में कुछ पता ही नहीं है, डेवलप नहीं है, देखना जरूरी है। में आप जो है क्योंकि सीव साइज अलग अलग थी, अब देखिए आपको थोड़ा सा इसका इसको हल्का सा मीन्स इसका जो नेमेटोड जो है उसकी साइज में भी कितना डिफरेंस, दिस नेमेटोड्स आर सेपरेट साइज, एक नेमेटोड कर रहा है आप देखिए, और भी होंगे अभी माइक्रोस स्टाइलेट ऑफ दिस पर्टिकुलर नेमेटोड, दिस इज द एक्सट्रैक्ट, दिस मेथड इज डिकेंडिंग फ्रॉम 60 मैच टू 400 मैच एंड सी।